पीर मेरे शाह साहब दौड़े थे कि अमेरिका दौड़ा था। एक तो मैंने ये कहा था कि मीनार पाकिस्तान मौजूद है, इस पे चलते हैं और नीचे सलाम कराते हैं। जो खरीदा सच्चा है वो सच्चा है। एक ही सभा मन सब्बा नबीयन, मन सब्बा नबीयन, मन सब्बा नबीयन। कि तुम फैसला वापस नहीं करवा सकते, और पुत्र फैसला वापस हो जाएगा। और भाई मुझे काउंटर करने वाला दौड़ गया है, मैं तो अभी यहां खड़ा हूं, मैं मैदान में खड़ा हूं, दौड़ा नहीं। और हमारे बुजुर्ग भी मेरे शाह साहब भी दौड़े नहीं थे, निर्दा दौड़ा था। और इस बात को फिर बतौर सबूत अगर आप दावा करना चाहते हैं ताकि पूरी, और ये 2 करोड़ की लकड़ियों को पेट्रोल डाल के आग लगा दिया है। जब ये शोले आसमान से बातें करें, गोले बन जाए, तो ये सच्चा झूठा साबित करने के लिए पीर मेरे शाह साहब दौड़े थे कि नहीं दौड़े थे, ये साबित करने के लिए, अपने अकायद को दुरुस्त साबित करने के लिए, अपने आप को, अपने अकीदे को सच्चा साबित करने के लिए उस आग में मैं भी दाखिल होता हूं। दुनिया को पता चल जाए कि पीर मेरे शाह साहब दौड़े थे कि अमेरिका दौड़ा था, तो उसके लिए गुजारिश है 1 करोड़ रुपया वो भी बचा लो। 1 करोड़ रुपया मैं देता हूं, उसकी लकड़ियां खरीदी जाएंगी, और 1 करोड़ रुपया तुम लाओ, उसकी भी लकड़ियां खरीदी जाएंगी। अरे मेरी मुंह का एक बार भी जाता है, हम झूठा और सच्चा। और ये 2 करोड़ की लकड़ियों को पेट्रोल डाल के आग लगा दिया है। जब ये शोले आसमान से बातें करें, गोले बन जाएंगे, तो ये सच्चा झूठा साबित करने के लिए पीर मेरे शाह साहब दौड़े थे कि नहीं दौड़े थे, ये साबित करने के लिए, अपने अकायद को दुरुस्त साबित करने के लिए, अपने आप को, अपने अकीदे को सच्चा साबित करने के लिए उस आग में मैं भी दाखिल होता हूं।
छलांग लगाने के लिए मैं बंदा आता है। जिसका जी जाए वो आप माने आना ये मेरे शायद से दौड़ गया तेरू की मसला है किसी मुसलमान में मसला नहीं किसी मुसलमान को कोई मुसलमान दामू काने नीचे को काफर देने के लिए तैयार नहीं तुम्हें क्या कोई मसला है और फिर तुम कहते हो मुसलमान जब ये चाहे आप आ सकते हैं जिस तरह मुनाजरे के उसूल होते हैं पंचायत के उसूल होते हैं इस ऐलान के उसूल है मैं भी करोड़ रुपए देता हूँ तुम भी हो लाई जाए अपने ऐलान पर अपने मौके पर है अपने आप के साथ इंशाल्लाह गाएंगे मुल्तानी साहब के गाड़ी पर मैं उनके हुक्म की पासदारी करते हुए बस ये किताबें इश्ला अगला बच्चा नहीं बोलता अल्लाह ताला हुजूर अलैहिस्सलाम ने दरबारी और बाकी खैरात कहीं के लिए पाकिस्तान में अपनी जुबान का फरमाए बाबा जी की निगरानी परिवार पर अल्लाह ताला अपनी करोड़ों राम का नज़र फरमाए अस्सलाम वालेकुम।